हेलो आबिद जी, हाय। जी हाँ, हेलो सर। कैसे हैं आप? जी सर, ठीक है सर। कहाँ से हैं आप? जी सर, मैं देवरिया से आया हूँ। देवरिया, यूपी। जी, यूपी से। ओके। और मैं 2 साल से इनको लेके डॉक्टरों के पास चक्कर लगा रहा हूँ, ओके। बट कोई मुझे रिस्पांस अच्छा नहीं मिला। ओके। और मैं यूट्यूब के माध्यम से मैं आपके पास आया ओके। हूँ, जो कि ये मेरा थर्ड सेटिंग है। अभी थर्ड हुआ नहीं है, अभी सेकंड? हुआ नहीं है थर्ड मेरा, हाँ लेकिन हाँ। अब ये सेकंड में मतलब मुझे 60% आराम है इनको जो है कि क्या प्रॉब्लम था वैसे इनको? इनको बैक बोन में प्रॉब्लम था, जो ओके। सर दर्द और पूरे बॉडी में पेन था। हाँ हाँ। और कल के सेटिंग में ये हाथ का जो है कि इनका जो है कि सेटिंग हुआ है, थोड़ा सा इनको दर्द है अभी। थर्ड में इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। ओके। मतलब पहले से आप मतलब काफ़ी रिलीफ जी कर रही हैं सर, जी आप? सर, पहले से काफी पीठ का दर्द पीठ का दर्द बहुत आराम है सर। बाजू का और थोड़ा सा मतलब पहले से आप काफ़ी रिलैक्स फील कर रही जी हैं? जी सर, जी सर। मतलब जो आपने यूट्यूब पे देखा, यहाँ सारा आपको वो चीज़ मिला? जी सर, मुझे बहुत बेहतर सर्विस मिला है। नहीं, बहुत से लोग ऐसे भी करते हैं कि वहाँ पे जाओ, ट्रीटमेंट कोई और करता है, ऐसा कोई करता नहीं है? सर, ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल ही नहीं है। जो यूट्यूब में जो दिखाया जा रहा है वही सच है। यहाँ तो सब लोग देखिए, असिस्टेंट जितने सारे हमारे हैं, जो जूनियर डॉक्टर, वो तो सारे मोबिलाइज करते हैं, ट्रीटमेंट तो फाइनल मैं ही करता हूँ। जी जी सर, जी नहीं, बहुत सर। सारे ऐसे आते हैं कि नहीं ट्रीटमेंट नहीं करते, ऐसे वैसे। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, जो भी है सच सच है। ओके सर, थैंक यू। हेलो, हाय व्यूअर्स, दिस इज डॉक्टर रजनीश। ये हमारे पेशेंट जो देवरिया से आई हैं, इनको पूरा बैक स्पाइन पे प्रॉब्लम था, लाइक सर्वाइकल, थोरैसिक एंड लंबर। जैसे आज की मैं कॉल फिट कर रहा हूँ, कर देना यार। नंबर स्पाइन पे L4-5 और S1 थोड़े से ट्रैक कर लेता हूँ। थोड़ा बहुत मोबाइलाइज और वर्टिब्रास। मोबाइलाइज करने से थोड़ा स्ट्रेटनेस रिलीज होता है। सिटीजन से एक लंबी सांस लेंगे आप, बाहर, दोबारा, बाहर। ओके, रिलैक्स। एक लंबी सांस लेंगे, लाइक थोरैसिक स्पाइन। वन साइड टर्न होगी, ये भी बैठ जाएंगे। Just I am adjusting for lumbar spine like 4 and 5. Take a deep breath. लंबा सांस लेंगे, बाहर। ओके, मोर। ओके, थोड़ा बाहर लेंगे, sit down. एक लंबा सांस लेंगे, बाहर। एक और, like L3 and ओके, स्ट्रेट। स्टार्ट। एक लंबा सांस लेंगे, बाहर, दोबारा, बाहर। ओके, इंटरेस्ट। एक नेक क्लोज, लंबा सांस लेंगे, बाहर,
कैसा फील हो रहा है अभी? अच्छा फील हो रहा है? बैठ जाएंगे आप भी। हेलो आबिद जी, आज तो थर्ड सीटिंग हो गए, जी अभी कैसा फील कर रही हैं? आपके मैसेज अभी बेहतर है। बेहतर है ना? जी काफ़ी ठीक है? जी काफ़ी ठीक है अभी। ठीक है, थैंक यू। और मैं एक छोटी सी क्वेश्चन, क्या इस वीडियो को यूट्यूब पे अपलोड कर सकता हूँ? जी ऑफकोर्स सर, आप मेरी फुल इजाज़त है, आप अपलोड करें। इससे हमें क्या होगा कि जो लोग वीडियो देखेंगे, जैसे मैं वीडियो देख के इंस्पायर होकर यहाँ आया हूँ, उसी तरीके से वो लोग भी देखेंगे और अपने पेशेंट को इधर उधर घूमने से बेहतर है कि यहाँ अच्छी जगह पे आके और अपना अच्छे तरीके से अपना इलाज कराएं। और जो है कि हमें ठीक होने से मतलब है, जो अच्छा हुआ कि मैं वीडियो देख के, वीडियो के माध्यम से मैं यहाँ पे आया हूँ। तो मैं इजाज़त है कि आप अपलोड करें ताकि लोग इंस्पायर हों और आपके क्लिनिक में आए जो है कि। ठीक है जी, थैंक यू। शुक्रिया जी।